अब्दुल्ला आबिद नाम है, अब्दुल्ला व्लॉग। अब्दुल्ला व्लॉग। ये भाई साहब जो है यहाँ पे जहाँ हम वीडियो बनाए हैं, ये भी यहाँ वीडियो बनाने आए थे और इनकी वीडियो मैं बड़े शौक से देखता हूँ। जो ये पौधों के ऊपर बनाते हैं, हमें तो उनके पौधों के नाम भी नहीं आते जो ये बताते हैं, तो बड़ी खुशी होती है क्योंकि मैं पौधों का बहुत शौकीन हूँ। मेरा घर तो किराए का है, छोटा सा है, मगर मैं जो है वहाँ पे भी मैंने जो है इधर उधर टांग के रख के जो है बनाए हुए। किसी दिन उसकी भी छोटी सी वीडियो बनाऊँगा, शॉर्ट आपको दिखाऊँगा और इंशाल्लाह मैं खुद बनाने आऊँगा अगर टाइम मिला तो। और मेरे वीडियो बनाने से आपके होम गार्डन को हेल्प मिलती है और पौधों की इंफॉर्मेशन मिलती है आपको या नहीं मिलती? बहुत मिलती है, बहुत मिलती है, बहुत ज़्यादा। सही, फ़ायदा होता है इस चीज़ का, बहुत फ़ायदा होता है। तो भाई अगर आपको भी फ़ायदा चाहिए तो अब्दुल्ला व्लॉग 555 के यूट्यूब चैनल पे आ जाएं और आपको बहुत ज़बरदस्त किस्म के जो है कंटेंट मिलेंगे, वीडियोस मिलेंगी पौधों के हवाले से, मंडी के हवाले से और इस तरह की जो मार्केट्स हैं इनके हवाले से। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, इंशाल्लाह मिलेंगे। बहुत खुशी हुई आपको। ओके ओके, मैं कमेंट करूँगा इस वीडियो को इंशाल्लाह। हाँ, जब अपलोड कर देंगे मुझे बताइएगा, मैं कमेंट करूँगा। और MZ व्लॉगर मैं सब्सक्राइब कर लेता हूँ, मैं खुद आगे कमेंट करूँगा। ठीक है, बहुत मजा। ये कुछ बतखें हैं जो मुझे भी बहुत प्यारी लगती हैं, बचपन में मैंने बहुत रखी हैं। और ये मुर्गे, ये मुर्गा कितने का है भाई? 4,000। किस नस्ल का है ये? असील मुर्गा है भाई, 4,000 का। कुछ इधर भी घूम रहे हैं। और बतख फाइनल कितने की है? ये कुछ बतख के बच्चे बैठे हैं, ये दो ही हैं, दो ही है ना? और भी है? यही है। ये कितने का जोड़ा? ये 1500 का जोड़ा है। नर मादा है? अच्छा, आप कहाँ से आए हैं और नंबर शेयर करना चाहेंगे? 0331 488 सॉरी 3529। ठीक है, ओके ओके। ये भी बतख है, ये भी बतख है और ये पता नहीं यार अजीब सी बतख है, बहुत बड़ी नस्ल की है ये कुछ टर्की बर्ड भी हैं यहाँ पर। ठीक है, ये छोटी वाली फीमेल है, वो बड़ा मेल है भाई। क्या डिमांड है इसकी? सर इसकी 10,000 रुपये। 3,000? 10,000 रुपये। 10,000 पेड़ के। कोई डिस्काउंट? डिस्काउंट आपके रेफरेंस अगर कोई आया तो कर लेंगे। अच्छा, आपकी लोकेशन, आपका फ़ोन नंबर? लोकेशन मेरी बकौल की है, फ़ोन नंबर है 0314201747। नाम मेरा है मोहम्मद अलम खान। अगर कोई आपसे फ़ोन पे रब्ता करता है तो हमारे चैनल के मार्फत जो है डिस्काउंट देंगे? कर लेंगे, आपके रेफरेंस में आएगा तो कर लेगा। चले ठीक है, ठीक है, मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। किस किस नस्ल के हैं तेरे पास? भाई ये फार्मी नस्ल है। अच्छा, देसी नस्ल है, मिस्री नस्ल है। ये वाइट वाला किस नस्ल का है? ये मिस्री नस्ल है। ये मिस्री नस्ल का है। सही है। क्या डिमांड है इसकी, कितने का ये? 2,000 का है। 2,000 का है। अपना नंबर शेयर करना चाहोगे? ये सब यहाँ पर जो है ये मुर्गों वाली डिपार्ट है, यहाँ लालू खेत में, यहाँ सारे मुर्गे ही लेके बैठे। ठीक है, ये इधर मुर्गियाँ मुर्गे सब मिक्स हैं, हर नस्ल के हैं इनके पास। ये कुछ खरगोश के बच्चे हैं, ये नर मादा है ये जो है। कितने का जोड़ा है? ये 1200 मांग रहे हैं, 1000 का फाइनल देते हैं। 1000 का दे दोगे? और ये बड़ी इनकी अम्मा है? नहीं, ये इनका बाप है। अच्छा, इनका बापू जी है। और ये एक ही रेट है। चलो ठीक है। ये कुछ यहाँ पे भाई के पास और भी हैं, बहुत सारे हैं इनके पास। तो यार ये इनकी भी कोई नस्ल होती है? किस नस्ल के हैं ये अलग अलग नस्ल है, कोई देसी नस्ल है, कोई अंगूरा है और न्यूजीलैंड वाइट है, सारी अलग अलग नस्लें। अच्छा, ये एक तो जो है माशाल्लाह पहले कहूँगा, ये बहुत बड़ा है। ये न्यूजीलैंड वाइट है। अच्छा, 25,000 रुपये का पेयर। अच्छा, कितने का? 25,000 रुपये। 25,000 का। 25,000 वेट इसका 4.5 kg है अभी। अच्छा, चलो ठीक है। इसके अलावा अंगूरा है। हाँ अंगूरा का पूरा पेयर बैठा हुआ है। ठीक है। 10,000 रुपये। ये वाला? जी, ये वाला। अच्छा, ये मेल बैठा हुआ है और ये फीमेल है। ठीक है, 9 अंगूरा की फीमेल है, इंग्लिश अंगूरा का मेल है। ठीक है। सही और ये बहुत प्यारा है यार, ये मुझे बहुत अच्छा लगा।
माशाल्लाह। इसके अलावा देसी रैबिट के बच्चे आए हुए हैं, अच्छा, इसके रेट हैं 1800 वो रुपये। ये वाले ये वाले अच्छा, ये है। इनके रेट हैं 1800 रुपये। ठीक। लोग पे लाइक करेंगे इसके क्या अलावा होगा भाई? ये देसी रैबिट का ब्रीडर पेयर बैठा हुआ कंफर्म मादी लगी हुई है, हाँ 10 जी। से 12 दिन में बच्चे देगी। इसके पैसे हैं 4000। 4000 रुपये। इसके अलावा नीचे ब्लैक एंड वाइट के जो बच्चे हैं उनके पैसे हैं 1600 रुपये। अच्छा, ये वाले ये जी ब्लैक एंड वाइट है, उनके पैसे हैं 1600 रुपये। 1600 रुपये। ये जोड़े के है ना? जी जी जोड़े के। सही, ठीक है। अपना नंबर शेयर करना चाहेंगे आप? नंबर है 031104909098। लोकेशन है लियाकताबाद 4 नंबर इरम बेकरी। नाम है अब्दुल मुईस। चलो ठीक है, बहुत मेहरबानी। माशाल्लाह, हाथ मिलाओ। पैसे मिलेंगे, क्या हाल है? ठीक है। कहाँ से आए हो? यूट्यूब से पैसे मिलेंगे आपको, सब्सक्राइब करना। सही है। अच्छा, ये भाई के पास कुछ और भी हैं, ये इधर जो है खरगोश, ये कितने का भाई है? ये 1200 रुपये पेयर है। 1200 का पेयर है। बच्चों का पेयर 1200 रुपये का, और बड़ा पेयर 2200। बड़ा 2200 2200 का, और ये 1200 वाले हैं। ये सब बहुत बड़ी मार्केट है। यहाँ से पहले तो हम ऐसे ही गुजर जाते थे, मगर अभी जो है मैंने कहा चलो इसकी भी वीडियो भी बना लेते हैं। तो माशाल्लाह हर चीज़ मिलती है और अच्छी चीज़ें मिलती हैं। यहाँ पे तीतर भी हैं भाई, जिनको दखनी तीतर बोलते हैं, वो भी हैं, देसी भी हैं। ये पीछे ये सामने जो है ये चकोर है, चकोर ही बोलते हैं ना इसको। ये भी है, ये काला तीतर भी है यहाँ पर। ये काले तीतर हैं, ये नर मादा है? जी नर मादा है। क्या प्राइस? एक मादा है। अच्छा, कितने का ये? ये आपको पड़ेगा एक 20,000 रुपये का। एक 20,000 का। जी। और ये चकोर? चकोर का जोड़ी आपको पड़ेगा 5,000 का। अच्छा, ये 5,000 का है। जी। और ये कौन सा है? ये ईरानी तीतर है। ईरानी? जी। ये कितने का है? ये आपको पड़ेगा 15,000 का जोड़ा। अच्छा, चलो ठीक है। ये इधर एक मार्केट भी है पूरी जो है, जहाँ हर चीज़ मिलती है। सही है, ये समझे कि खुली रहती है मार्केट ना। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम। भाई, ये किस नस्ल का है और कितने का है ये? भाई ये गोला कबूतर खिलाता है, ज़रा चौकिया गंडेदार है। अच्छा, सही है। देखें आप इसके, गंडेदार बना हुआ है ये। अच्छा, इस साइड से भी गंडेदार बना हुआ है। ये पेड़ कितने का है? ये 3,000 रुपये का पेयर है भाई। 3,000 का। जी। और कौन कौन से हैं तेरे पास? सारे गोले कबूतर हैं। अच्छा, ये एक जोड़ा है भाई। ये जोड़ा। जी। ज़रा चौकिया गंडेदार का जोड़ा है भाई ये। ठीक है, ये 3,000 रुपये का जोड़ा है भाई। 3,000 का जोड़ा। और दिखा, ज़रा जल्दी दिखा, फिर वीडियो लंबी हो जाती है। ये काला गंडेदार है भाई। अच्छा, छप्पन है इस साइड से। ठीक है। ये कितने का है? इसके 1,000 रुपये। 1,000 रुपये का जोड़ा है? 1,000 रुपये का एक है। एक है यार। एक है। सही। ये लाल शरादी गंडेदार है, गुलदार गुलियर बना हुआ है। ठीक हो गया। गंडेदार है, इसके 1,500 रुपये डिमांड है। ठीक है। ये जंगला मक्सी है, मादी है। अच्छा, ये मादी है भाई। ये कितने का है? इसके भी 1,500 रुपये डिमांड है। सही, एक के ना? एक के भाई। ठीक है। ये पीता है करवलाई। अच्छा, इसके 700 रुपये डिमांड कर रहे हैं भाई। लाल करवलाई पीता है। ठीक है। सही है भाई। ये एक जंगला है। अच्छा, अच्छा, इसके 800 रुपये डिमांड कर रहे हैं। 800 रुपये। और इधर भी कुछ पड़े हैं, ये वाले, ये कौन से हैं? भाग रहे हैं, भाग रहे हैं। अच्छा अच्छा, ठीक है। वो अंदर कोयल पड़ी है, क्या चीज़ है ये? वो भी कबूतर है, बिल्कुल कोयल जैसा लग रहा है। कुछ इधर पड़े हैं, ये 5,000 का पेड़ बता रहे हैं, और ये वाला जो है 2,500 का बता रहे हैं। ये दोनों का एक ही रेट है? और ये वाले ये अलग अलग रेट। अलग? सही। ये यहाँ पर जो है
ये भाई के पास लाहौरी नमक भी है, ठीक है। अच्छा, ये जो बना के रखे हैं आपने, ये जिनमें ये होल हैं, ये होल वाले हमारे बकरों के इस्तेमाल में भी आते हैं। किसके? बकरों के, जानवरों के इस्तेमाल में। अच्छा। गाय बकरी उसके इस्तेमाल में भी आते हैं। अच्छा। वो लोग लेके जाते हैं, स्पेशल सुराख कराते हैं हम उनके लिए। अच्छा ये टोटल 50 रुपये किलो पड़ेगा। अच्छा। रिवर्स के उसके हिसाब से। ठीक है, हमारे पास कैल्शियम होता है परिंदों के लिए, ठीक है, ग्रेड का कैल्शियम है हमारे पास। ठीक है। अच्छा, ये कितने का ये है? मैं आपको बताता हूँ अभी। ये किस काम में आता है? ये परिंदों का कैल्शियम पूरा करता है। कैल्शियम पूरा करता है। वैसे अभी 250 रुपये का बेचते हैं, आपके रेफरेंस से जो भी आएगा ये 200 रुपये का देंगे। चले ठीक है, ये 10 पीस का होता है। ठीक है, ये वाला 150 रुपये का देंगे। ठीक है, ये 100 रुपये का देंगे। ठीक है, और इसी का छोटा 50 रुपये का देंगे। ये एक पीस 50 रुपये का देंगे। ठीक है। कैल्शियम की वैरायटी होती है अपनी। ये एक पीस 80 रुपये का है। अच्छा, ये तोते खाते हैं? हाँ, तोते खाते हैं इसको। सही, चले ठीक है, आगे आ जाए। ये क्या है आपके पास? ये क्या चीज़ है? ये समुद्री झाग खिलाता है भैया। समुद्री झाग? हाँ, ये वैसे हम अच्छा। 1200 रुपये किलो बेचते हैं। अच्छा, आपके रेफरेंस से जो भी आएगा उसको 1000 रुपये किलो देंगे। आपकी वीडियो डाउनलोड करके लाए, दिखाया हमें, ठीक है। तो उसको 1000 रुपये किलो देंगे। अच्छा, ठीक हो गया। और ये वाला 800 रुपये किलो देते हैं। ये 800 रुपये किलो। इसमें यानी कि मुख्तलिफ कैटेगरी है, सूखा माल होता है। अच्छा, इनकी शक्ल ये जो है जैसे मछली की शक्ल जी होती जी, है। ये कटल बोन की वो खिलाती है। अच्छा, सही, ठीक हो गया। ये कुछ परिंदों की और भी खुराक पड़ी है। ये देखें, ये हमारे पास होते हैं परिंदों के हिसाब से सी फूड में। अच्छा। ये मछली पाउडर है, अच्छा, केकड़ा पाउडर है, अच्छा, झींगा पाउडर है, ये झींगा पाउडर है। समुद्री झाग का पाउडर है, ये मोरिंगा पाउडर है। ठीक, इनका रेट भी बता दें। ये 10 के 10 आइटम हम मिला के देते हैं, 12 के 12 आइटम। हाँ जी। ये हम 350 रुपये का डब्बा बॉक्स देते हैं। अच्छा, लेकिन ये आपके कितना वजन कितना है? ये 1 पाव का होता है। 1 पाव का। लेकिन आपके रेफरेंस से जो भी आएगा, आपकी वीडियो डाउनलोड करके उसको 300 रुपये का देंगे। ठीक है, ठीक है। ये हमारे पास झींगा होता है। अच्छा, ये 300 रुपये पाव बेच रहे हैं, 250 रुपये देंगे आपके रेफरेंस। ठीक है, 3 किस्म का झींगा होता है हमारे पास। अच्छा, ये कौन सा है? जिस काम से आया वो काम तो करो। ये देखें, एक ये वाला झींगा होता है हमारे पास। हाँ जी, हाँ जी। एक ये होता है लाल वाला। अच्छा, 300 रुपये पाव है। हाँ, और एक ये ब्राउन होता है। अच्छा, ये जावा वगैरह के इस्तेमाल में आता है ब्राउन वाला। अच्छा, प्लस फिर हमारे पास ये लार्वा कीड़ा भी होता है। ये कौन सा कीड़ा है भाई? लार्वा। चले ठीक है। हाँ। ठीक है, इसको जावा खाते हैं। ठीक हो गया। ये हमारा कार्ड है। ठीक है, ये कार्ड आपका हो गया। इसका अच्छा, नंबर कोई भी आ रहा आपको है बोले फ़ोन करे, घर में पहुँचा जी दोगे? जी जी, हाँ पहुँचा देंगे। ठीक है, ओके हो गया। नुकसान कराओगे बड़ी शौक से देखते हैं, मैंने भी चैनल बनाया, तो मैं थोड़ा जो है मैंने कहा चलो आपको बहुत देखते हैं। ये बेटा मेरा तो बहुत मैं आपको 8 साल से देख रहा हूँ। चले। अच्छा, आपके साथ बना लिए, कोई मसला नहीं? कोई मसला। अस्सलाम वालेकुम, भाई। क्या नाम है? खान अच्छा, क्या लेने आए हो यहाँ पर? भाई, मुर्गी लेने आए थे, मुर्गा लेने आए थे, मिला नहीं यार। अच्छा, हम फिर? सारे 2000 की मिल जाए, यहाँ लोग कह रहे 5000 की, 10,000 की। अच्छा, हम गरीब लोग कहाँ जाएंगे यार। अल्लाह खैर करे। और ये भाई आपके साथ हैं? जी भाई, ये हमारे साथ है, ये हसन भाई है। चलें ढूंढे, अल्लाह करे मिल जाएगी शाम के टाइम। चाहिए, लेकिन चाहिए लड़का। हैं? लड़कियाँ हैं, लड़कियाँ नहीं चाहिए, हमें लड़का चाहिए। नर नर। अच्छा, अच्छा, मेल फीमेल हैं? ठीक हो गया, ओके हो गया। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। अच्छा भाईजान, ये क्या चीज़ है? फिंचे 700 रुपये का पेड़ है। और ये सारे वही हैं? अच्छा, छोटे 4000 का ले रहे हैं, स्क्रीन ले रहे हैं 7। अच्छा, ये बजरी है, बजरी ले रहे हैं 1000 रुपये का बड़ा पेड़, छोटा ले रहे हैं 900 रुपये का। 1000 का बड़ा पेड़, छोटा 900 रुपये का। तीनों हैं, ये 1700 रुपये का ले रहे हैं। बाकी जो कलर वाले वो 1200। अच्छा, ये नीचे वाला 1700 रुपये का, 1200 रुपये का। सही, ठीक हो गया, ओके हो गया।
ये भाई के पास कुछ तोते हैं, इनका रेट मालूम करते हैं। ये वाले ये कितने का भाईजान? ये मिलेगा 15,000 में एक पट्टा। 15,000 का एक, और जोड़ा? जोड़ा 30,000 रुपये का हुई। बाकी इसमें मिल जाएगा आपको यूनिट का पट्टे 3500 रुपये के 3 पट्टे लगे मेरे पास। सही। बाकी नीचे मिल जाएंगे वीडियो जोड़े मिल जाएंगे 12,000 रुपये का जोड़ा है, रिवर्स से 11,000 का पड़ेगा। ठीक है, वीडियो जोड़े। ठीक है। बाकी बाबा ये पहाड़ी का जोड़ा मिल जाएगा 35,000 रुपये का, अंदर बैठा हुआ इसकी माजी से बैठी हुई है। 35,000 की पहाड़ी के जोड़े। 35,000 के जी। और जो पट्टे लेंगे वो 14,000 के पट्टे हैं। ठीक है। बाकी ये मिल जाएंगे देखिए साढ़े का क्या होगा हिसाब से। ये ब्लू के पड़े हुए 15,000 रुपये एक पीस है। अच्छा। और ये येलो का है 25,000 रुपये एक पीस। ठीक। मैंने कहा यार लेट बहुत हो गया, पता नहीं आप हो या कॉन्टैक्ट नंबर 0315 378467 शकील नाम है, लियाकताबाद की रिहाइश। चलो ठीक है। जज़ाकल्लाह। ये बाबे ने बोला कि मेरी भी वीडियो बनाओ। हाँ बाबा जी, क्या लेने आए हो? बस ऐसी मैंने कहा कोई तीतर मीतर लेके जाऊं। तीतर मीतर लेने आया है? हाँ अच्छा, मिला फिर? हाँ मिला तो है, लेकिन अभी मैं जाके नमाज पढ़ लूँ। हाँ, नमाज के बाद जाके। चले ठीक है, ठीक है, ठीक है, बहुत शुक्रिया। ये देसी नस्ल के हैं, 10,000 का जोड़ा है ये। ठीक है। और ये वाले ये भी देसी है।